नेचर वाटर है। आप देख सकते हैं बल्कि पहाड़ के नीचे से आया है। बिल्कुल फ्रेश वाटर, बिल्कुल नेचुरल वाटर। आप लोग देख सकते हैं ये बीमारी के लिए शिफा है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा सा मीठा पानी है। आप लोग देख ले कितना मीठा पानी है। आपको हम कुछ शेयर करवाते हैं आप लोग को। दिस इज नेचर वाटर। ये बिल्कुल पहाड़ के बीच से निकल आया है। आप लोग देख सकते हैं इसको। फुल नेचुरल वाटर है। अभी देख ले फुल नेचुरल वाटर है। दिस इज फ्रेश वाटर, बिल्कुल नेचुरल वाटर। साथ में बड़ा सा दरख्त भी लगा हुआ है, वो भी अलग देख सकते हैं। ये देख ले, ये फुल नेचुरल वाटर है। पहाड़ के बीच में से आए हैं।